अपने जनपद से जुड़ी हर खबर को देखने के लिए इंडिया लाइव न्यूज़ को तुरंत सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी दबाइए। घटना है फिरोजाबाद के थाना लाइन पार क्षेत्र संत नगर की, जहां निवासी भूरी देवी पत्नी राजवीर उम्र 35 वर्षीय जो कि मिट्टी के चूल्हे पर खाना बनाने के लिए आग जलाने जा रही थी, तभी अचानक साड़ी ने आग पकड़ ली, जिससे महिला बुरी तरह झुलस गई। जैसे ही परिजनों को मालूम पड़ा तो परिजनों द्वारा आनन फानन में फिरोजाबाद के सरकारी ट्रॉमा सेंटर में लाया गया, जहां महिला का उपचार किया गया। देखिए फिरोजाबाद से हमारे संवाददाता प्रशांत शर्मा की यह रिपोर्ट। भूरी देवी ये कैसे चलेगी, क्या मामला है पूरा? मामले का खाना बनाने जा रही थी, सो साड़ी गिर पड़ी कंडों पे, उसी तो पुग गई आज। तो घर पे कोई था नहीं? कोई नहीं था, पति चले गए थे मेरे काज में, टूटले से आई लौट गए। तो प्रधानमंत्री से गैस का आयोजन किया, वो किया गया है, सिलेंडर नहीं है आपके पास? गैस सिलेंडर पे मैं सर खाना बनाती नहीं, मुझ पे चलाना नहीं आता सिलेंडर। तो है तो सही आपके पास? नहीं, किससे खाना बना रही थी आप? चूल्हे पे बनाते हैं। तो घर में कोई नहीं था उस समय? उस समय कोई नहीं था। फिर आप जल कैसे गई खाना बनाते समय? लेकिन खाना बनाने जा रही थी चूल्हे पर, मैं कंडी पर डाल लिया था मैंने तेल जी। गौर नहीं करा था मैंने, साड़ी चली गई उस पर मेरी। सब देखा था, सब मोहल्ले के लड़के निकल के आ रहे थे सड़क पर, उनने बेचारे ने जल्दी जल्दी उनने आग बुझाई थी।